पर सुराग धूणने है तुम्हादा दिमाग तो बहुत तीज है वो तो है पिलाल तो मैंने एक टीचर के साथ मीटिंग फिक्स की ये पक्का बदमाश नड़के है चलो इनकी अकले ठीकाने लगाते है अच्छा आपसे बिलकर भूश हुई देखा तुमने? ये मज़से डर रहे है हर मर्द औरत से डरता है आखिर इसमें नई बात कौनसी है आप तो ग्राजुशन के बात से मिले नहीं फुशी गूरो सेनियर मैं इस्कूल में बढ़ता था तुमने हमें पहले दिनी बताया तुम्हें स्कूल में बढ़ते थे मेरी तरफ देखो तुमने क्यों गभे वन और गभे टू बताव इसने क्या किया था एके सभी बदमाश और बिगड़े लड़कों को सुशी पूरो सीनर ने बहुत पीटा था एह सही कहा रहा है तुम मुँपनादी बात क्यों कर रहे हो मेरी तरफ देखो तुम बोल क्यों नहीं रहे हो किसी ने तुमारा मुँद दबा कर रखा हुआ है क्या ओनो तुम लोग दूसरे स्कूल के स्टुडेंट से आ नहीं आ सकते और तुम कौन यहाँ पर्मिशन लेकर आए है यह यहाँ सालों से काम कर रहे है हाँ शायद निंट इंप्लॉई है अब तो तुम सब संभाद लोगे और तुम माराम करोगे नहीं उनके बारे में क्या जानना है उनके बारे में बुरी या जी बफ़ा है यहाँ बदमाश लड़कों को वहाँ जाने का शौक था ताकि वो आधी राग को बिट से बंजी जंप कर सके अजीब लोग थे मुझसे भी ज्यादा पागल लोग होते हैं क्या दिंक चिका उस मक्ट वहाँ सब बंजी जंपिंग करते थे इन्होंने धिंक चिका कहा क्या यह चोटी बच्ची है हाँ कहा मैंने भी सुना चोटी बच्ची हो क्या यूजी यह जंप पहले भी ट्राइ कर चुका है हाँ क्या मतलब तुम उस पतली डूर से लटक कर कूट गए थे तुम मुझे क्या दोगी मैडम तुम्हें कोई लडकी पसंद नहीं करेगी लडकियों से सर्फ खुद की बात करते हो मुझसे बात करनी है तो पैसे लगेंगे तुमने कभी किसी की बात शांती से सुनी है जो बात करने के पैसे लोगी यह फिर आ गया हम गर्मी से परिशान है और वाव मेशन भी ठीक है यह कमी नहीं कौन है यह लडकी कौन है फूशी गुरो क्या तुम वो पल भूल गए जो हमने साथ में पिताए थे तुमने कहाता है तुम्हें मेरे साथ बश्ची करने में बहुत पज़ाता है क्या हो सब जूट था फूशी गुरो बहुते को नहीं है इसाथ युपादे हो दूसरों के अमानत को ऐसे खुले आम छीनना गलत बात होती है अब फूशी गुरो को मेरे साथ वाइलिन प्रैक्टिस के लिए जाना होगा तो हम चले फूशी गुरो आज मैं तुम्हें बजाना सिखाऊंगा ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार घबराईये मत इन पर ध्यान मत दीजिए आप जाईये स्टेशन उस तरफ है आपका बहुत बहुत शुक्रिया अच्छा बताओ ये क्या नौटं की है तुम सब मेरी बेज़ती करवा रहे थे ना अरे बोलो भी